तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। आपको और आपके परिवार को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। और अभी मैं जा रहा हूं मार्केट दिवाली की शॉपिंग करने के लिए, तो चलिए चलते हैं। अरे अभी यहीं हो? अरे चलो। तो मैं जा रहा हूं अभी मार्केट की तरफ। आप देख सकते हो दिवाली का माहौल, सभी अपने दुकानों को किस तरह सजा रखा है। और अभी मार्केट की तरफ आया हूं और अभी यहाँ से लूँगा, थोड़े फल वगैरह लूँगा, सेब केले। और मार्केट में आप देख सकते हो कितनी चहल पहल है, सभी अपने फैमिली के साथ यहाँ पे शॉपिंग करने के लिए आए हैं मार्केट में। देख सकते हो कितना खूबसूरत व्यू आ रहा है। और आज के व्लॉग में बस इतना ही, और बाकी मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में। जय हिंद, जय भारत।